I'm going and today I'm going to give you my introduction, okay? Okay, so I'm studying in BMPS school and in Punjab, and my hobbies are to play badminton, reading books, and speaking English, working things. Okay, that is great. Thank you for your introduction, Panya. Oppo A53S 5G के नेम से जो है कैमरा अपना ऑन करो प्लीज. ओके, आई एम रिमूविंग दिस पर्सन बिकॉज़ जिसका भी कैमरा ऑफ रहेगा दैट पर्सन विल नॉट बी अलाउड इन द क्लास. सो आर यू बोथ कंफर्टेबल इन इंग्लिश? मैं आप दोनों से इंग्लिश में बात करूं या आप चाहते हो शैल आई कम्युनिकेट इन हिंदी आल्सो? आई एम वेरी मच कंफर्टेबल इन इंग्लिश. ओके, व्हाट अबाउट यू सोहन? मैम हिंदी में थोड़ा थोड़ा सा बोलना. ठीक है मैं दोनों में बात करूंगी, कोई बात नहीं, नो इश्यूज. ओके, सो टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी समथिंग अबाउट टेबल मैनर्स. ओके, बट बिफोर आई स्टार्ट आई वांट टू नो हाउ ओल्ड आर यू पान्या? यस मैम. हाउ ओल्ड आर यू? आई एम 10 इयर्स ओल्ड. एंड सोहन हाउ ओल्ड आर यू? 11 इयर्स ओल्ड. Okay, perfect. So I want to ask you both that have you heard the term table manners? आपने सुना है table manners क्या होता है? Yes, I have listened it. Okay, Sohan, आपने सुना है table manner के बारे में? No, ma'am. Okay, Panya, what have you heard about table manners? Can you tell me? I've learned table manners from pre-nursery. Table manners are those things which when we eat our breakfast, lunch, dinner, at that time what type of manners do we have to eat them? Okay Panya, good attempt. So students, now today I'm going to teach you table manners. What are table manners? Table manners are basically the manners which you show on table. जो भी मैनर्स, जो भी बिहेवियर आप टेबल पे दिखाते हो, अच्छा बुरा खराब जो भी जो आप टेबल पे दिखाते हो, टेबल का मतलब ये नहीं कोई भी टेबल, टेबल मींस डाइनिंग टेबल जहां पर आप खाना खाते हैं उस पे आप जो भी बिहेवियर दिखाते हैं बी इट गुड या बैड उसको हम कहते हैं टेबल मैनर्स. क्या कहते हैं हम उसको? टेबल मैनर्स. सो वी कॉल इट टेबल मैनर्स. द बिहेवियर विच यू शो ऑन द टेबल इज नोन एज टेबल मैनर्स. So I want to know ki can you see this family? Ye family kitni khushi khushi baith ke the family is having their food, the family is enjoying their meal. Can you see this? Yes ma'am. Yeah, so do you have food with your family members or do you have it alone? I have meal with my family members. Okay, what about you Suhan? Aap khana akele khate ho ya apne family members ke saath khate ho? Family members ke saath khate hain. ओके, वेरी गुड. सो जैसे ये लोग अपने फैमिली मेंबर्स के साथ खाना खा रहे हैं वैसे ही हमें भी एटलीस्ट टू मील्स अपने फैमिली मेंबर्स के साथ करनी चाहिए. लुक हाउ हैप्पी दे आर लुकिंग. कितने खुश लग रहे हैं ये लोग, कितने परफेक्टली ये लोग सब बैठे, कितने अच्छे से बैठे हैं सब लोग. कैन यू सी दीज आर गुड टेबल मैनर्स. दीज आर गुड टेबल मैनर्स. कैसे वो लोग बैठे हैं, कैसे वो लोग एक्ट कर रहे हैं. सो दीज आर कॉल्ड गुड टेबल मैनर्स. ओके, ऑल्सो हमें अवॉइड करना चाहिए कि हम टीवी के आगे खाना ना खाएं और हमारी फैमिली के साथ डाइनिंग टेबल पे बैठ के खाना खाएं. ओके, सो व्हाट आर टेबल मैनर्स? डेफिनेशन क्या है टेबल मैनर्स की? बिहेवियर व्हाइल ईटिंग अ मील एट टेबल. जो भी आप बिहेवियर शो करते हैं खाना खाते टाइम उसको हम कहते हैं, क्या कहते हैं हम उसको? टेबल मैनर्स. अब हम इसकी एक वीडियो देखेंगे. So watch the video very carefully and then I will ask you questions, okay? आपको ध्यान से वीडियो देखनी है क्योंकि मैं questions पूछूंगी. आवाज आ रही है? Yes, ma'am. Panya, camera on. Wash your hands thoroughly before you sit down to eat. You gather germs from all the things you touch with your hands. A good hand wash is important so those germs don't get a chance to make you or someone else sick. Sit correctly in one place to eat your meal. A proper sitting posture will help your stomach to digest the food properly. Try not to move too much when you are on the table. It disturbs others sitting beside you. You can also end up spilling your drink and food.
Place a napkin on your lap before you start to eat. You can use it to wipe your mouth gently while you eat or drink. Germs don't get a chance to make you or suck. So first चीज जो हमें ध्यान रखनी है that is wash your hands thoroughly. Thoroughly का मतलब properly, nicely. So we should wash our hands thoroughly. हमें हमारे hands अच्छे से wash करने हैं before we are having our food. Second चीज जो हमने सीखी है we should sit straight. हमारा posture खाना खाते time स्ट्रेट होना चाहिए क्योंकि इफ यू विल बेंड डाउन बेंड बैक आपका जो खाना है वो फूड पाइप में सही से नहीं जाएगा. सो यू हैव टू सिट स्ट्रेट. ऑल्सो आपको फोक या नाइफ यूज करना है या स्पून यूज करना है खाने के लिए. और बाकी चीजों के लिए आप क्या यूज कर सकते हैं लाइक रोटी के लिए ब्रेड के लिए यू कैन यूज योर हैंड्स बट फोक और स्पून यू हैव टू यूज व्हाइल ईटिंग योर मील. Okay, if you are fine with something, if something is okay, you have to say like this, thumbs up. Okay, thumbs up दिखाना है आपको. अगर आपको कुछ समझ में आ रहा है तो कुछ नहीं आ रहा तो आप मुझसे पूछ सकते हैं. Okay, so आपको fork और spoon use करना है for eating food. In one place to eat your meal, just the food properly. Also, dining table पे if you are sitting and having food, आपको ज्यादा move नहीं करना है क्योंकि आप move करोगे तो आप कुछ सामान गिरा सकते हो और you can trouble the other people, दूसरे लोगों को परेशानी होती है. इसलिए आपको straight बैठना है, posture straight होना चाहिए and you don't have to move much. Okay? Is it clear? Yes, ma'am. Okay. To move too much when you are on the table. Also end up spilling your drink and food. ऐसे पानी या कुछ गिर सकता है अगर आप मूव करोगे तो. Also आपको अपने लैप पर आपको क्या रखना है नैपकिन रखना है और वो ही नैपकिन आप बात ताकि अगर नैपकिन क्यों रखना है हमें why do we have to keep a napkin so that जो भी फूड गिरे वो नैपकिन पे गिरे हमारे क्लोथ्स ना गंदे हों इसलिए हमें नैपकिन रखना है लैप पे. ऑल्सो आप वो नैपकिन बाद में यूज कर सकते हो टू वाइप योर फेस. ठीक है. A napkin on your lap before you start to eat. You can use it to wipe your mouth gently while you eat or drink. You can eat breads and whole fruit with your hands. But other than those, use forks and spoons to eat your food. Ask your table mates to pass food that is placed away from your side. Instead of reaching across to get it yourself. Always use may I, please, and thank you while asking for something or when someone hands you something around the table. Talking with your mouth full can make you choke on your food. It is definitely not pleasing and makes your words sound like a blabber. Take small bites full of food. Large mouthfuls can get stuck in your throat and make you choke. Don't be noisy on the table. Don't interrupt others when they are in conversation. Talk softly and reply properly when someone speaks to you. Eating and drinking noisily is sure to put others around you off. So chew and drink without munches and slurps. Don't pick your teeth or take food bits out of your mouth when on the table. You wouldn't like anyone else to do it, would you? It's not polite to speak rude of the food that is served. Leave it on your plate side if it's something you really don't like to eat, but try to eat it first. Always use, may I? Please
said thank you while asking for something or when someone hands you something around the table. Talking with your mouth full can make you choke on your food. It is definitely not pleasing and makes your words sound like a bull. What happened, Panya? सोहन तो इसमें था कि जब भी आप खाना खा रहे हो आपको बात नहीं करनी. वेन एवर व्हाट हैपेंड पान्या. व्हाई डिड यू लीव द मीटिंग पान्या. यस पान्या. ओके सो सोहन इसमें है कि जब भी आप खाना खा रहे हैं आपको बात नहीं करनी क्योंकि फूड जो है वो आपकी फूड पाइप में फंस सकता है. इसलिए आपको ज्यादा बात नहीं करनी है, ज्यादा आपको चिल्ला के बात नहीं करनी क्योंकि सबको अच्छा नहीं लगता. ओके सबको अच्छा नहीं लगता. इज इट क्लियर सोहन. यस मैम. ब्लैबर. खाना खाते टाइम नहीं बोलना. Take small bites full of food. Also, आपको छोटी छोटी bites लेनी है, बड़ी bites नहीं लेनी क्योंकि food जो है आपकी food pipe में फंस सकता है. That is why take small bites. Yes, Panya. Sorry, ma'am. Due to some network issues, my class was left disconnected. Yes. So now join. Okay, Panya. No problem. Large mouthfuls can get stuck in your throat. You should never take big bites. Always take small, small bites. Okay? Okay, ma'am. Don't be noisy on the table. Don't interrupt others when they are in conversation. Talk softly and reply properly when someone speaks to you. ऑल्सो आपको बहुत तेज चिल्ला के शाउट करके बात नहीं करनी, सॉफ्टली बात करनी है क्योंकि सबको अच्छा नहीं लगता जब आप लाउडली बात करते हो. ठीक है. ऑल्सो आपको आवाज निकाल के करके खाना नहीं खाना, ना ही पीना है. आपको आराम से पीना है. सी दिस, नोबडी लाइक्स दिस. Don't pick your teeth or take food bits out of your mouth when on the table. You wouldn't like anyone else to do it, would you? It's not also, अगर आप खाना खा रहे हो तो आपको अपने फूड के पार्टिकल्स मुंह से नहीं निकालने उस टाइम पे. ठीक है. आपको अच्छा लगेगा इफ समबडी इज टेकिंग आउट फूड फ्रॉम देयर माउथ व्हाइल यू आर ईटिंग योर फूड. विल यू लाइक इट. अगर कोई अपने मुंह से खाना निकाल रहा है आपको अच्छा लगेगा. नो ना. सो इसलिए हमें भी ये चीज नहीं करनी है. ऑल्सो अगर आपको कोई खाना दे रहा है तो आपको ये नहीं बोलना कि याक ये कितना गंदा है या ये ऐसा है या वैसा है. आपको वो खाना खाना है. यू हैव टू ईट दैट फूड क्योंकि इतने सारे लोग हैं इस दुनिया में जिनको वन मील भी नहीं मिलती खाने के लिए. आपको लकी फील करना चाहिए कि आपको प्लेट में खाना है, आपको कुछ मिल रहा है. तो आपको याक या ये अच्छा नहीं है वो अच्छा नहीं है नहीं बोलना. आपको अप्रिशिएट करना है. आपको मम्मा या को या पापा को या जो भी आपके लिए खाना बना रहे हैं उनको थैंक यू बोलना है. Leave it on your plate side if it's something you really don't like to eat, but try to eat it first. You need to say, excuse me, when you leave the table while others are still seated. Pardon me, when you spill or drop something or do anything you feel you are not supposed to do. Showing proper manners while eating in public is sure to make others think good of you. Also, जब आप डाइनिंग टेबल से उठ रहे हो तब आपको ऐसे ही नहीं उठ जाना. आपको पहले बोलना है एक्सक्यूज मी और फिर आपको उठना है. बाकी लोग खाना खा रहे हैं तो आप बीच में नहीं उठ सकते. ये बैड टेबल मैनर्स है.
सो यू हैव टू से एक्सक्यूज मी एंड देन यू हैव टू गेट अप. ऑल्सो अगर आपसे गलती से कुछ गिर जाता है डाइनिंग टेबल पे, सो यू हैव टू से पार्डन मी. पार्डन मी का मतलब होता है फॉरगिव मी और सॉरी. सो आपको ये बोलना है व्हाइल यू आर गेटिंग अप. ओके पान्या एंड सोहन. ओके सो पान्या एंड सोहन टेल मी एनी टू थिंग्स विच यू हैव लर्न्ड फ्रॉम द वीडियो. पान्या प्लीज स्टार्ट. Yes, ma'am. Can you repeat the instruction? Tell me any two things which you have learned from the video. Okay. We don't have to eat big bites. We have to eat small, small bites. We should eat small, small bites. Okay. And we don't have to speak that much loudly. We have to speak very much politely. Okay. We should speak politely. We should not speak loudly. Sohan, आपने क्या सीखा वीडियो से? Before eating, we wash our hand. We should wash our hands. Very good. And do not talking. We should not talk while eating. बोलो, we should not talk while eating. Yes, good Sohan. Very good attempt both of you. So now the next question for you is, tell me two things which you do to keep yourself safe from coronavirus. दो चीजें जो आप करते हैं खुद को coronavirus से safe रखने के लिए. Sohan बताओ. We wear mask. Okay. Or wash our hand with sanitizer. Okay, we should use sanitizer. We can wash our hands with soap and water, but we should use sanitizer. Okay, Sohan? Yes, ma'am. What about you, Panya? Yes, ma'am. We have to maintain 2 meter distances between two persons. We have to maintain social distance. You can say that. Yes. Okay. So and we have to take and we have to wash our hands with soap and water. We have to wear PPE kits, etc. Okay, that is good. So now I will be asking you pronunciations of different words. So are you both ready? Sohan, आपका कैमरा क्यों बंद हो रहा है बार बार? Sohan, कैमरा ऑन करो. Yes, ma'am. हाँ, कैमरा आपका ऑन रहना चाहिए. तो मैं आपसे प्रोनंसिएशंस पूछूंगी कुछ वर्ड्स की एंड यू हैव टू टेल मी कि कौन सा वर्ड करेक्ट है. सो पान्या एंड सोहन टेल मी कि हम नहाने को बाथिंग कहते हैं या बेदिंग कहते हैं. मैम, बाथिंग. यस पान्या. यस, ही इज बाथिंग. Bathing. So Panya and Sohan, you both are wrong. It is not bathing, it is bathing. Repeat after me. Bathing. Yes. अच्छा, हम जिस कटोरी में खाना खाते हैं, दाल लेते हैं, कोई भी लिक्विड लेते हैं, उसको हम बोल कहते हैं या बाउल कहते हैं? बाउल. यस Panya. बाउल. Bowl. Okay, so you both are again wrong. It is not bowl, it is bowl. Repeat after me. Bowl. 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 Okay. In the similar way, हम आलू को potato कहते हैं या potato कहते हैं? Potato. Yes, Panya. Potato. Okay, so it is potato. Repeat after me. Potato. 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 Repeat. Potato. Potato. In the similar way, it is not tomato, it is tomato. Repeat. Tomato. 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 ओके सो स्टूडेंट्स, हमने आज क्या क्या सीखा? व्हाट आर टेबल मैनर्स, हमें क्या क्या करना चाहिए, व्हाट ऑल वी शुड डू व्हाइल वी आर सिटिंग ऑन द डाइनिंग टेबल. ऑल्सो वी लर्न प्रोनंसिएशंस ऑफ डिफरेंट वर्ड्स.
okay, and you have to follow all the instructions which I have told you. जो आपने वीडियो में instructions देखे कि आपको food को yuck नहीं बोलना या फिर आपको food appreciate करना है, you should use words like please and thank you always. Okay, Panya and Sohan? Yes. So yes, Panya ma'am. And Sohan, I want to give you both a thumbs up. Good attempt. But what I want to say is you can do much better. Okay? Okay, ma'am. ओके पान्या एंड सोहन, मैं आपके पेरेंट्स से बात कर सकती हूँ? आपके पापा या मम्मी कोई भी फ्री है या अवेलेबल है, सो प्लीज कॉल देम. यस श्योर. हाँ जी, गुड इवनिंग मैम. गुड इवनिंग मैम. सोहन, अपने पेरेंट्स को ही बुलाकर ले आओ. ओके, गुड इवनिंग सर एंड मैम. गुड इवनिंग सर एंड मैम एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू ब्लूम ब्रेन. My name is Channi and I took the demo session of your child. So, मैंने आप लोगों को यहाँ बुलाया है feedback के लिए. So, I want to start with Panya's mother. That ma'am, आपको क्या लगता है कि what Panya has to improve? Table manners के बारे में Panya ने जाना, ठीक है ना? लेकिन according to her class, she wants some more. ठीक है ना? जो उसको थोड़ा low level का लगा, ठीक है ना? तो बोल रही थी मम्मा, इसीलिए class भी थोड़ी leave हुई थी. ठीक है, फिर भी मैंने बोला कोई बात नहीं, हम देखते हैं. क्योंकि मेरे आपके मैम से बात हुई थी तो मैंने उनसे बोला था मेरे को मेनली ग्रामेटिकल स्किल्स डेवलप करने हैं. हाँ, और बच्चे को पॉलिश करना है. ठीक है ना? हाँ, जैसे स्पीकिंग स्किल्स है इसके पास, ठीक है ना? तो उसके अकॉर्डिंग जो लेवल मेरे को थोड़ा कम लगा फिफ्थ के अकॉर्डिंग. हाँ जी मैम, तो एक्चुअली क्या होता है कि आज डेमो सेशन था, मुझे नहीं पता था कि पान्या कैसी है इंग्लिश में और मुझे नहीं पता था सोहन कैसा है इंग्लिश में. सो मुझे दोनों के लेवल को देख के आई हैड टू शो यू समथिंग, आई हैड टू टीच यू समथिंग, आई हैड टू प्रेजेंट समथिंग. बिकॉज अगर इंडिविजुअल क्लासेस होती, अगर कस्टमाइज, अगर मेरी बस पान्या की क्लास होती तो मैं अकॉर्डिंग टू हर लेवल करती. बट If I am having two students in the class, I have to see the level. Also, ma'am, ये demo session हम इसीलिए conduct करते हैं ताकि हमें बच्चों का level पता लग जाए कि बच्चे कौन से level पे हैं and which level we will be enrolling them with us. So जैसे मुझे पता लग गया कि for Sohan, Sohan को English में issue है, so we have to start for Sohan from the very basics. But Panya को I have to put in the average level. So ma'am, डेमो सेशन से ही हमें इस चीज का आइडिया होता है. एंड द डेमो सेशन में ये नहीं होता कि मैम आपको ऐसे ही पढ़ाया जाएगा. डेमो सेशन में वी वॉन्ट इंटरेक्शन विद द स्टूडेंट्स ताकि हमें पता लगे कि स्टूडेंट को कितनी इंग्लिश आती है, कितनी नहीं आती और हमें कहाँ से स्टार्ट करना है. डेमो इज नॉट समथिंग विच इज टेलिंग यू आर टीचिंग स्टाइल और वॉट वी विल बी टीचिंग यू, बट डेमो इज समथिंग हाउ वी इवेल्युएट यू. सो देयर इज अ डिफरेंस ऑन वॉट यू आर थिंकिंग एंड वॉट इज एक्चुअली हैपनिंग. ओके ओके. Anything else, ma'am? I have got your point completely. And हम class जो है हमारी ऐसे ही divide करेंगे कि जो पान्या का level हो, सारे बच्चे उसी level के हो ma'am. But demo में हमें पता नहीं होता, as आप लोग customers हैं आपके लिए, तो हमें पता नहीं होता कि कौन से customer को कितनी English आती है, कौन से को नहीं आती. So जैसे customer आते हैं different type के, different English level के, that is the same thing with us. तो हमें सब customers को देख के पढ़ाना होता है ma'am. But after the demo, as I know what is her level, so we will be teaching her according to her level only. Okay, thanks. Okay? Okay, Sohan's father, sir. सोहन्स फादर, सर आपको क्या लगता है सोहन को क्या इम्प्रूव करना चाहिए? मैम तो अभी हम आया है सर, हम बोला तो सर को जो 5:30 बजे हमको लिंक देने के लिए, हम अभी आया. लेकिन सोहन तो हमारा 2 फ्लोर में वो क्लास कर रहा था, हम तो आके 2nd फ्लोर में बैठ गया. उसको बार बार बोला रहा है अरे आप नीचे आओ नीचे आओ. वो तो अभी आया, आप तो इंट्रोड्यूस कर रहे हैं वो क्या क्लास के लास्ट में पोटैटो सुना. पोटैटो ना क्या है? दो बात सुना है. ठीक है सर, क्लास 5:00 हो गई थी स्टार्ट. पहले सर बोला था हमको 4:30 बजे से उसको लिंक दिया था, लेकिन बाद में आप दूसरा कोई स्टूडेंट के इंट्रोड्यूस कर रहा था, उसी टाइम में उसको लिंक से आउट कर दिया. बाद में हम बोला सर को जो एक स्वान को तो आउट कर दिया लिंक से, लेकिन सर बोला ठीक है हम एक बार लिंक पुनः भेज रहा हो, बोल के लिंक भेजा. फिर भी वो तो ज्वाइन किया है. हमारा लड़की है क्लास 10th क्लास में पढ़ता है, उसको ट्यूटर में हम लेके गया था. अभी आया, उसको बोला है ठीक है, लेकिन वो बोल सकेगा क्लास कैसे हुआ है? वो तो हमारा सामने ही बैठा है अभी. ओके कैसे हुआ है हमको पता नहीं है मैडम. क्या बोल रहे मैडम मालूम है?
हमको पता नहीं है, वो बोलेगा जो अच्छा है, वो इंट्रोड्यूस है, उसको अच्छा लगेगा वो करेगा, हमको कोई ये नहीं है। ओके नहीं सर, मैं आपसे क्लास के बेस पे नहीं पूछ रही, मैं आपसे वैसे पूछ रही थी सर कि आप क्या चाहते हैं सोहन क्या सीखे। सोहन कैसे क्लास किया है हमको मालूम नहीं, कैसे आंसर दिया है सर, मैं क्लास का नहीं पूछ रही, मैं आपसे ये पूछ रही हूँ कि आप क्या चाहते हैं कि सोहन इंग्लिश में सीखे, मैं आपसे वो पूछ रही हूँ। इंग्लिश है सीखने तो अच्छा है, लेकिन बेसिक तो लाएगा तो इंग्लिश में। बोलिए मैडम। मैं पूछ रही हूँ सर आप क्या बेसिकली मतलब चाहते हैं कि सोहन इंग्लिश में क्या सीखे, मैं आपसे ये पूछ रही हूँ। स्पीच करने से तो अच्छा होता है, लेकिन स्पीच में थोड़ा दिक्कत होता है। ओके अच्छा हो जाएगा तो नेक्स्ट क्लास में भी अच्छा होगा, और स्कूल में भी जिधर में जाएगा वही तो लगेगा ना, इंग्लिश मीडियम में पढ़ता है। यस सर। सर आपको काउंसलर ने हमारे कोर्स के बारे में बताया कि हमारे पास क्या कोर्स है? एक बार सर बोला हमको जो 6 महीने के लिए क्लास करेगा तो 8,000 रुपए ऐसे बोल दिया था हमको। हम तो आया था ऑफिस में, सर हमको कॉल किया, हम बोला तो हम तो बाहर में है, आप फोन किया, हमारा लड़का तो क्या कौन से क्लास में घुस गया हमको मालूम नहीं है। बोला नहीं आपको लड़का क्लास में ज्वाइन किया, ठीक है हम जाके उसको बोलेगा आप लिंक भेजिए। बोले सर हमको बोला था 8,000 रुपया 6 महीने के लिए, ऐसे ही बोल रहा था सर मैडम। ओके ओके सर। नहीं सर तो आपको रेट्स वगैरह सही लगे, आपको और कुछ डाउट है कुछ पूछना है? नहीं कौन सा बेसिक आप मैडम कौन सा आप लोग ट्रेनिंग क्लास कराते हैं हमको मालूम नहीं है, कौन सा सब्जेक्ट में क्या क्या क्लास कराते हैं? मैं आपको बता देती हूँ सर, तो हमारे पास एक कोर्स है कम्युनिकेशन के नाम से, जिसमें हम 4 सब्जेक्ट्स पे फोकस करते हैं सर। पहला है ग्रामर, इसमें हम ग्रामर का बेसिक सिखाते हैं, हैज कहाँ यूज होता है, हैव कहाँ यूज होता है, हैड कहाँ यूज होता है, इस कहाँ यूज होता है, वॉस कहाँ यूज होता है, ही शी दे वी इज यूज फॉर पीपल, इट इज यूज फॉर एनिमल्स। उसके बाद सर हम सिखाते हैं ईट का पास्ट टेंस एट होता है, ड्रिंक का पास्ट टेंस ड्रैंक होता है। उसके बाद सर सेंटेंस कैसे बनाने हैं, सेंटेंस स्टार्ट कहाँ पे करने हैं, सेंटेंस एंड कहाँ पे करने हैं, सबकी ट्रेनिंग बच्चों को दी जाती है पहले सब्जेक्ट में, जिसका नाम है कोर ग्रामर। दूसरा सब्जेक्ट जो हमारे पास है उसका नाम है फोनेटिक्स। इस सब्जेक्ट में हम बेसिकली सिखाते हैं प्रोनंसिएशन, शब्दों का उच्चारण, जैसे आलू को पोटैटो नहीं पटेटो कहते हैं, टमाटर को टमाटो नहीं टमेटो कहते हैं, बाउल नहीं होता बोल होता है, वैसे काफी सारे वर्ड्स हैं इंग्लिश में सर जिनका हम सही उच्चारण बच्चों को सिखाएंगे इन द सेकेंड सब्जेक्ट विच इज फोनेटिक्स। द थर्ड सब्जेक्ट तीसरा सब्जेक्ट है हमारे पास उसका नाम है पब्लिक स्पीकिंग। सर इसमें हम बच्चों का कॉन्फिडेंस बूस्ट करते हैं कि उनको ऑडियंस के सामने लोगों के सामने बिना डरे बिना शर्माए बिना किसी चीज की परवाह करे कैसे वो अपनी बात रखेंगे कैसे वो बात करेंगे, इसकी पूरी ट्रेनिंग दी जाती है पब्लिक स्पीकिंग में। बहुत सारे गेम्स होते हैं, सेशंस होते हैं, डिबेट्स होते हैं, एक्टिविटीज होते हैं जिसके थ्रू हम बच्चों को ट्रेन करते हैं। चौथा सब्जेक्ट जो हमारा है वो है पर्सनालिटी डेवलपमेंट। इसमें हम बॉडी लैंग्वेज पे काम करते हैं कि आपका बॉडी का पोस्चर कैसा होना चाहिए, आपको बैठना कैसे है, खड़े कैसे होना है, फेस पे एक्सप्रेशंस होने चाहिए, फिर हैंड मूवमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, नए नए वर्ड्स सिखाए जाते हैं सर इंग्लिश में। सो ये टोटल 4 सब्जेक्ट है, पहला ग्रामर, दूसरा फोनेटिक्स, तीसरा पब्लिक स्पीकिंग एंड चौथा पर्सनैलिटी डेवलपमेंट। सर हर एक सब्जेक्ट की एक अलग प्रोफेशनल टीचर होगी जो बच्चों को 1 घंटे के लिए पढ़ाएगी। 1 घंटे की क्लास होगी, हफ्ते में 4 दिन क्लास होगी, 1 सब्जेक्ट 1 दिन, 1 दिन ग्रामर, 1 दिन फोनेटिक्स, 1 दिन पब्लिक स्पीकिंग, 1 दिन पर्सनालिटी डेवलपमेंट। सो इन 4 सब्जेक्ट की क्लास होगी हफ्ते में 4 दिन। आप दिन और टाइम, किस दिन पे और किस टाइम पे आपको क्लास चाहिए आप चूज कर सकते हैं सर। ओके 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 सर, कोई और डाउट कुछ और पूछना है आपको? और दूसरा कोई मानेगी इसका बाद सेकंड ऑप्शन है और कुछ क्लास होता है अब? नहीं सर, इंग्लिश की ही होती है, आपको एनरोल करना है तो काउंसलर आपसे बात कर लेंगे। नहीं नहीं वो तो आप बोल दिया, 4 टाइप का होता है। हाँ 4 टाइप होता है, पहले ग्रामर आर्टिकल, उसका बाद
प्रोनंसिएशन, प्रोनंसिएशन का होगा, फोनेटिक्स का। तीसरा पब्लिक, चौथा पर्सनालिटी डेवलपमेंट। ठीक है, बोला है मैडम, ठीक है, अच्छा लगा है हमको, और शायद तो फोन करेगा। हाँ जी, और क्या पेमेंट के बारे में कुछ बोला था? सर वही आपसे बात करेंगे, पेमेंट के बारे में मुझे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, वही आपसे बात करेंगे अबाउट द पेमेंट एंड अदर थिंग्स। फोन से बात करने से कैसे उत्तर दिया है आंसर? बिल्कुल सर, उसने काफी क्वेश्चंस के आंसर दिए हैं, उसको काफी आप पूछना उससे, उसने इंटरैक्ट भी करा है, तो सर उसके अंदर सीखने की, आई थिंक सीखने का इंटरेस्ट पूरा है, और ज्यादा वो इंटरैक्ट करेगा तो वो और ज्यादा बेटर होगा सर। ओके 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 सर, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम सर, हैव अ गुड डे। गुड डे, गुड डे।